चलिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सब रंग जिंदगी में। आज हम बात करते हैं खांसी पे। खांसी जो है दिल्ली की सबसे बड़ी समस्या बनकर उभरी है हाल के दिनों में। खांसी भी कई प्रकार की होती है, राजनीतिक खांसी, गैर राजनीतिक खांसी। अब कई लोग ये कहते हैं कि अगर 2 हफ्ते से अधिक खांसी है तो जरूरी नहीं वो टीबी का लक्षण हो, आपको मुख्यमंत्री भी बनाया जा सकता है। जैसे हमारे श्रीमान केजरीवाल जी खांसते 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 मुख्यमंत्री बन गए। मोदी जी भी खांसते हैं, लेकिन उनके खांसने का तरीका थोड़ा अलग होता है। कैसे खाते हैं वो सब? हमारे साथ हैं, आपका नाम क्या भैया? मनीष जी हैं। मनीष जी को भी खांसी हो गई पिछले 4 हफ्तों से। जी, जी, जी। अब पता करते हैं लक्षण क्या हो सकता है खांसी का इनका। आपको किस तरह का सिम्टम्स हुआ पहले? सर शुरू में 2-3 दिन से खांसी आ रही थी सर। अच्छा लेकिन सर मैं बीच में थोड़ा चुनाव ना हुआ, अच्छा। तो सर ये थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो सर मुझे लगा कि आप कुछ करेंगे, तो आपने दिखाया केजरीवाल जी से? सर केजरीवाल से नहीं, लेकिन उनसे हो गई थी कुमार विश्वास से बात। उन्होंने क्या कहा? वो थोड़ा खुद ही परेशान है, उनको भेजा नहीं गया। कोई दीवार कि कोई खांसी कहता है, हाँ। कोई खांसना चाहता है। हाँ। अच्छा अच्छा, हाँ, वो उन्होंने कुछ- अपने स्टाइल में सुनाया होगा। हाँ, वो कुछ बताते हैं ना कि असगर टाइप में किसी को राज्यसभा भेज दिया और मुझे छोड़ दिया वगैरह वगैरह, खुद ही बताने लगते हैं। तो अब मेरी खांसी कैसे ठीक हो सर, मैं ऑफिस से मिल आया हूँ। ममता जी। अच्छा, खांसी भी अगर मैंने मान लिया मुलायम सिंह यादव को हो गया, मनमोहन सिंह को हो गया, मनमोहन सिंह को खांसी होगा कैसे खांसेंगे? अलग अलग टाइप की खांसी होती है, क्वालिटी भी खांसी की। तो बताइए सर, अब मनमोहन सिंह खांसी होगी कैसे खांसेंगे? अब मोदी जी खांसी होगी तो इस टाइप की होगी। अब मुलायम सिंह जी खांसी होगी और वो बात करेंगे, मुलायम सिंह कैसे करेंगे? उनको खांसी होगी मुलायम सिंह जी को। इटावा में थे, फिर लखनऊ गए, पीजीआई लखनऊ भर्ती हुए। डॉक्टर ने पूछा मुलायम सिंह जी से कि खांसी आपको हो गई है, तो मुलायम सिंह जी ने कैसे कहा, सुनिए आप। मुलायम जी ने कहा कि खांसी हुआ, खांसी हो, हम खांसे बगम हो गए, हम दो अखिर दो डिम्पा दो तमाम दौड़ने और खांसी जो हुआ, अचानक घबरा गए सब। हमारे बाद हुआ दिक्कत हो गया। पीजीआई डॉक्टर बोल फेफड़े से हुआ, कुछ नहीं निकला, फिर हुआ कुछ नहीं निकला। हम यार खांसी हो क्यों रहा है? तो डॉक्टर समझा खांसी आपको इसलिए हुआ है, आप 5-7 साल 27 दू है, यही खांसी हो रहा है। मान लीजिए सर, ममता जी मोदी जी पे खांसी के रूप में व्यंग करना चाह रही हैं, तो आप किस प्रकार करना चाहिए? ममता जी तो बोलेंगे कि ये खांसी जो है उड़ी बाबा बहुत ही खराब चीज होता है, और हम जो है खांसी पे संघी लोगों को गिरफ्तार करा देंगे पकड़ बंगाल में।